तो ऑयल एक कैसे डलती है और कितना नंबर पिच में डलती है मैं आपको बताता हूँ। तो मैं वीडियो शुरू कर रहा हूँ और मोटर वायरिंग बांधना शुरू कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप कोयलों पर ध्यान दीजिए और देखिए कैसे कोयला डलती है। दोस्तों ये कोयल आपको ऐसे करके ऐसे इसको ऐसे करके ऐसे डालना है, इसको सीधा कर लेना है, इसको इधर कर लेना है, फिर ये कोयल इसमें डाल देना है आपको। चलिए आप इस कोई सा भी ले सकते हो। इसको दोस्तों लंबा पेपर डालना है आपको। इस तरीके से दोस्तों ये कोयल को पहले आप स्टार्टिंग कोयल है तो ये कोयल डलेगी, इसको यहाँ से आपको छोड़ देना है या दूसरी कोयल हटाना है और दूसरी कोयल आपको इस तरीके से डाल देना है। इसको इसे घुमाना है, ये हमेशा ये इधर रहना चाहिए, ये ऊपर की तरफ जाना चाहिए। तो दोस्तों ये कोयल इसमें डाल देना है आपको। ज़्यादा भेद वाली बात नहीं है, दिमाग का काम है दोस्तों, जरूर है आपसे तरह हो सकती है, आप वायरिंग मिलके कर सकते हो। तो दोस्तों ये होगी और दोस्तों ये तीसरी नंबर कोयल है वो इसको आपको ऊपर रखना है, इसको नीचे रखना है, यहाँ से लेना है इस तरीके से। ये कोयल आपको खा लेना इसमें निकल गई, इसको पेपर लगा देना आपको। पेपर लगाने के बाद में इसको इस तरीके से मोड़ देना आपको, यहाँ से नीचे दबा देना है। दबाने के बाद वही तरीका इधर आपको यहाँ पेपर लगाना है, तो मैं पेपर लगाता हूँ इसमें। दोस्तों आपको ऐसा इसमें पेपर लगाना है, इसमें बॉटम में एक हाथ अंदर डालेंगे और स्क्रीन लगाओ। तो दोस्तों मैंने पेपर लगा दिया है। अब ये कोयल डल गया है दोस्तों, दूसरे कोयल डालते हैं। तो दोस्तों दूसरी कोयल हमने ले लिया है, दूसरी कोयल में ये हमेशा आगे रहेगा और ये कोयल इसमें से आपको 3 छोड़ने हैं या तो नहीं मिलेगी। तो दोस्तों ये कोयल फाइनल है दूसरे नंबर सेट की, तो इसमें डाल देना 5 वाले में। दोस्तों ये जरूरी है, इसको भी समझ लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से ये कोयलें डल जाती है इसमें, लेकिन ये थिंकिंग वाइट होना है इसमें। इसको भी यहाँ से मोड़ देते हैं और इसको भी यहाँ से मोड़ देते हैं। ये मोड़ गई है, ये सेट लेना है आपको, थोड़ा सा यहाँ घुमा देते हैं। इसमें नीचे कुछ लगाने के लिए चाहिए हमको, कुछ लगाते हैं और थोड़ी लेकर आते हैं या कुछ लगाने के लिए लेकर आते हैं। तो दोस्तों ये शेड तीसरा आ गया है, 2 नंबर शेड आ गया है। तो इसमें 3 छोड़ने हैं आपको, 1 1 2 3 इसमें इसको डाल देना है। इसमें भी वही बड़े वाला पेपर लगाना है और इसमें ये इसको लगाना है, इसको कोई नीम से दाब देना है इसमें। दोस्तों ये कोयल डबल करना शुरू हो गई है, दोस्तों ये कोयल इसमें डलेगी। इसमें कुछ होगा दोस्तों, इसमें 12 छोड़ने हैं, 3 3 4 3 9 2 12, ये ऑटोमेटिक छुट गया और ये 14 में पेड़ हमें आना शुरू हो गए। तो दोस्तों ये कोयल इसमें डाल देते हैं। इसमें डल गई तो दोस्तों ये 2 कोयल डल रही है 13 वाली में।
ये इसको इसमें डालना है। कोई का से एक्सप्रेस एवरी कोई मटन में आप तो इस तरीके से कोई लग जाएगी। फिर ये शेड है तीसरा, तो इसको भी ऐसे डालना है। तो दोस्तों चौथा नंबर सेट है। इस तरीके से बनेगा। मैं आपको तीन चलने मैं पूरी स्टोरी डाल के आपको बताता हूँ। पूरी वायरिंग करने के बाद में आपको कंप्लीट बताता हूँ। जब तक आप ये देखते रहिए। दोस्तों ये फाइनल कोयल है, लास्ट आज का नंबर कोयल है। तो ये ऐसे नहीं चलेगी, इसको सिर्फ दोनों शेड जो पहले सपोर्ट में डाले थे, एक दो शेड डाले थे, उनको तो ऑप्शन को निकालना पड़ेगा, साइड में करना पड़ेगा। इसके बाद नहीं 5 नंबर कोयल डलेगी, तो मैं इसको साइड में करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। तो दोस्तों ये कोयले हमने ऊपर तक खो दिया, अब यहाँ जगह हो गई है। अब ये आराम से ये शेड इसमें डल जाएगा। तरीका है डालने का इसमें से। इसमें तो तकलीफ हमने और इसमें छोड़ना कुछ भी नहीं। तो ये फाइनल कोयल है, पूरी कोयल कंप्लीट हो गई है। कल 2 सिरा बाकी है, तो उसको सिरा बोलते हैं। तो ये कोयल तैयार हो गई है। बस ये फाइनल कोयल बची है मेरे पास में, तो इसको सबसे पहले कोई नहीं है तो बची है, इसको ले लेते हैं और इसको यहाँ से ले लेते हैं। ये आ रही है यहाँ पर,
दोस्तों ये फाइनल कंप्लीट वायरिंग हो गई है इसकी, ये फाइनल कंप्लीट वायरिंग हो गई है। लगभग मेरे को 51 मिनट लग गए इसमें वायरिंग करने में। और दोस्तों बहुत गर्मी पड़ रही है यहाँ अभी, लॉकडाउन का सब चल रहा है इसलिए बहुत गर्मी चल रही है। अभी लाइट आई है, कूलर चालू है, बहुत गर्मी में फिर भी मैंने 51 मिनट में ये मोटर बांध दी है। अब इसकी कनेक्शन करते हैं और दोनों साइड सेपरेट लगाते हैं।